हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। आज है जुम्मा, तो आप सबको भी जुम्मा मुबारक। तो चलते हैं आप जुम्मा पढ़ने, मिलते हैं जुम्मे के बाद। One hour later. तो साइकिल ठीक कराने जा रहा हूँ। तो जो है स्टैंड में जो हूँ घर ही भूल गया था, तो स्टैंड लेने आए हैं घर। तो अब चलते हैं दुकान पे। तकरीबन 2 घंटे हो गए और अभी तक साइकिल सही नहीं हुई। बैठे तो 4 घंटे लगने हैं। साइकिल वगैरह जो है सही हो गई, बिल्कुल A1 चल रही है। 4 hours later. मीटर पे ना ब्लैक कलर की शीट लगवानी थी मीटर पे और फ्रंट लाइट, तो वही लगवाने जा रहा हूँ। मैं बाइक का काम करा के आया हूँ, तो ये देख सकते हैं। Invincible. जो है मैं आ रहा था, तो बाइक में जो है ना वो पेट्रोल जो है वो ख़त्म हो गया, खुश्क हो गई थी। और घर पास ही अब गाड़ी जा रहा हूँ। ब्लॉग पसंद आया होगा, इस ब्लॉग के इधर ही एंड करते हैं। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।